तो ये बहुत दिनों बाद हमने मार्केट से मंगाया चने। इसे हमारे यहाँ हरदोई में बोलते हैं बूट, बूट भी बोलते हैं। और ये डंडी डंडी सहित ही मंगाए जाते हैं क्योंकि हरे रहते हैं। ये हमारे यहाँ कम से कम 5-6 दिन पहले से रखे थे, तो आंटी निकली तो कह रही हैं अच्छा चने खाए जा रहे हैं। हम कहे नहीं, खाने के साथ साथ छील भी रहे हैं। पहले इनकी मैंने डंडियों से निकाल के रखा, फिर मुझे 4 घंटे बाद टाइम मिला तो मैं इनको लेके बैठी रात को खाना पीना खाने के बाद। ये दोनों इधर अभी भी देखिए पीछे से आवाज़ आ रही है, अभी भी यही कर रहे हैं और ये वीडियो में भी यही कर रहे हैं। और ये कौन कौन खाता है इसकी पीस के चने? इसको आलू के साथ में भी बनती है और इसको पीस के भी चने की निमोना बनता है, चने का निमोना बोलते हैं। बहुत टेस्टी बनता है। कौन कौन